بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا إلى الكعبين صدق الله العظيم عزیز طلبہ آپ حضرات کے سامنے ہفتے والے دن مختصر وقت کے لیے آداب سے متعلق کچھ مذاکرہ ہوتا ہے. آج کی مجلس میں وضو کے آداب سے متعلق انشاءاللہ کچھ باتیں عرض کریں گے. ہر عاقل بالغ مسلمان پر نماز فرض ہے، بلکہ حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ 7 سال کی عمر میں بچے کو نماز پڑھنے کا کہا جائے اور 10 سال کی عمر ہو جائے اور اس کے باوجود اگر وہ نماز نہ پڑھے تو اس پر اس کی پٹائی بھی لگائی جائے. تو یقیناً آپ میں سے وہ طلبہ جو ابھی مکلف نہیں بھی ہے لیکن نماز کا اہتمام انشاءاللہ یقیناً تمام طلبہ ہی کرتے ہوں گے، اور جیسے آپ حضرات کے نمازوں کی ڈائری کی ترتیب بھی ہے جو آپ کے اساتذہ چیک کرتے ہیں، اس پر آپ سائن کرواتے ہیں. نماز سے متعلق انشاءاللہ، نماز کے آداب سے متعلق آئندہ مجالس میں بات کریں گے. لیکن آپ جانتے ہیں کہ نماز کے لیے وضو شرط ہے، وضو کے بغیر نماز نہیں ہوتی، قبول نہیں ہوتی. لیکن ہم میں سے بہت سارے ساتھی ایسے ہوتے ہیں جو وضو کے دوران بہت سارے ساری غلطیوں کا ارتکاب کرتے ہیں، اور وہ اعمال بھی ان سے سرزد ہوتے ہیں جو دوران وضو نہیں ہونے چاہیے. سب سے پہلی بات جو بنیادی ہے کہ بھئی وضو میں فرائض کتنے ہیں. وضو کے فرائض ہم میں سے ہر ایک کو معلوم ہونے چاہیے، اور آپ سب کو بھی معلوم ہوں گے. معلوم ہے نا کتنے فرائض ہیں؟ 4. سنوں گا بھی میں، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو وضو میں کتنے فرض ہیں؟ شاباش، 4 فرض ہیں. اسی طریقے سے وضو انسان جب کرتا ہے تو اس میں 2 صورتیں ہیں، یا تو گھر سے انسان کر کے آتا ہے، دوسری صورت یہ ہے کہ اگر گھر سے نہیں کیا تو مسجد کے وضو خانے میں آ کر وضو کیا جاتا ہے. لیکن بہت دفعہ ہم دوران وضو ایسے اعمال کا ارتکاب کرتے ہیں جو وضو جیسے عمل کے منافی ہے، جس میں سب سے سر فہرست وہ ہے پانی کا اسراف، پانی کو ضرورت سے زائد استعمال کرنا. اور پانی کو ویسے بھی ضائع کرنا، اسراف کرنا یہ شریعت میں منع ہے، پھر خاص طور پر وضو کے عمل میں پانی کو ضائع کرنا یہ مناسب نہیں ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام وضو فرماتے تھے، آپ میں سے بعض طلبہ جانتے ہوں گے کہ کتنا کم پانی استعمال ہوتا تھا، بہت مختصر، اس سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام وضو فرما لیتے تھے. اور آج اگر ہم وضو کے لیے بیٹھتے ہیں، پورا نل ہم کھول دیتے ہیں، بات چیت بھی چل رہی ہوتی ہے، پانی بھی ضائع ہوتا ہے، اور ساتھ ساتھ وضو بھی کرتے ہیں،
तो पानी का ज़िया चाहे घर में हो वो भी दुरुस्त बात नहीं है, और फिर ख़ास तौर पर अगर मस्जिद में हम बैठकर वुज़ू कर रहे हैं तो ज़ाहिरी बात है कि वो तो एक वक्फ चीज़ भी है मस्जिद का पानी, तो उसमें और ज़्यादा जो है कबाहत और गुनाह बढ़ जाता है। मस्जिद के पानी को इसराफ़ करना, उसमें ज़ाया करना, बहा देना, ये बहुत नामुनासिब आमल है, तो इससे बहुत ज़्यादा बचने की ज़रूरत है। एक बात इसमें ये समझ लें कि वुज़ू के लिए जैसे नल खोलते हैं ना, तो बाज़ दफ़ा क्या करते हैं, बिल्कुल फुल कर देते हैं उसको। अब उसमें कितना पानी जा रहा है, थोड़ा सा हम इस्तेमाल कर रहे हैं और बाकी सारा बह रहा है, ज़ाया हो रहा है या नहीं। एक तो उसको पूरा खोले नहीं हमेशा, दूसरा इसमें यह एहतमाम करें कि अगर आप खोल रहे हैं हाथ में पानी लिया फिर बंद कर दें, बेहतर ये है इसमें कि चेहरा धो। तो सबसे पहली गलती जो हम करते हैं वो हमारी होती है वुज़ू में पानी को ज़ाया करना, पानी का बेजा इसराफ, हद से ज़्यादा पानी इस्तेमाल करना, और ख़ास तौर पर फिर जब हम पैर धोते हैं तो कितनी मरतबा मुसलसल पूरा पैर नीचे रख लेते हैं, मुस्तकिल पानी बह रहा होता है उस पर, फिर दूसरा पैर रख लेते हैं। बात समझ, हर वज़ू पर कितनी मरतबा पानी बहाना चाहिए, 3 दफ़ा मसनून है, लेकिन हमने तो नल पूरा खोल के उसके नीचे जो है पैर रख लेते हैं मुस्तकिल, हाथ उसके नीचे से गुजारते हैं बार बार। बात समझ में आ रही, तो ये वैसे भी सही नहीं है ये आमल। तो पानी का ज़्यादा इस्तेमाल, इससे बहुत ज़्यादा इज्तनाब करें। बात समझ में आ रही। दूसरा इसमें नुकसान भी है कि पानी अगर आप तेज़ खोलेंगे तो उस सूरत के अंदर अगर आप चाहे पैर धो रहे हैं हाथ धो रहे हैं वो उससे छींटे उड़ेंगे, क्योंकि पानी तेज़ आएगा ना आपके वज़ू से, हाथों से टकराएगा, पैर से टकरा के उसकी छींटे कहाँ जाएगी, दाएं आपके कोई बैठा वो वज़ू कर रहा होगा, बाएं जानिब कर रहा होगा ना। तो जितना आप नल तेज़ खोलेंगे पावर से खोलेंगे उतनी छींटे ज़्यादा उड़ के दूर दूर तक जाएगी। इसराफ़ अपनी जगह वो भी हो रहा है और दाएं बाएं वाले आपके वज़ू की वजह से बेचारे मुतासिर हो रहे हैं, उन पे सारी पानी की छींटे जा रही हैं, ऐसा होगा या नहीं, ये भी नुकसान है। इसलिए पानी हद से ज़्यादा तेज़ ना करें, ये बात समझ में आ रही है। दूसरी बात वो ये है कि हम जब वज़ू खाने में बैठते हैं बातचीत चल रही होती है, दौरान वज़ू बातचीत करना, आपस में गपशप चल रही होती है, यहाँ पर नल भी मुस्तकिल खुला हुआ है और आपस में बातचीत भी चल रही है, तो ये अमल भी क्या है, ये भी दुरुस्त नहीं है कि वज़ू खाने में बैठ गए वज़ू के लिए और अब जो है आपस में बातचीत शुरू हो गई। और वज़ू का अमल जो 2 से 3 मिनट में होता है उसको मैंने 10 मिनट पर मुहीत कर दिया। और एक नुकसान ये भी है, बाज़ दफ़ा जैसे मगरिब की नमाज है तो यहाँ वज़ू चल रहा है, बातें चल रही हैं, वहाँ 2 रकातें चली गई, पूरी फ़र्ज़ नमाज ही चली गई, उसके बाद में मैं जाकर नियत बांध रहा हूँ। बात समझ में आ रही है। तो वज़ू खाने में दौरान वज़ू बैठ जाना, आपस में बातचीत करना, गपशप लगाना, ये अमल सही नहीं है, इससे भी इज्तनाब करें। बात समझ में आ रही है। तीसरी बात वो ये है कि बाज़ दफ़ा, और ये मना भी आया है इस तरह, कि हम जब चेहरे पर पानी डालते हैं तो ऐसे ज़ोर से मारते हैं, ऐसा होता है या नहीं, ये तरीक़ाकार गलत है। आपको इंशाल्लाह आप जुमेरात के दिन जो हिफ्स के तलबा हैं उनकी तो बाकायदा जो है मशक़ होती है ना, वज़ू का तरीक़ा, नमाज की अमली मशक़, वो तो जुमेरात के दिन आप हजरात की हो रही होगी, तो उसमें भी असातिज़ा आपको बताएंगे, हाथ में पानी लिया मुंह पे डालना है तो ऐसे क्या है भाई, ऐसे आहिस्ता से, बस क्या करते हैं ऐसे थप्पड़ मारते हैं, चपाक की आवाज़ भी आती है, वो भी मुनासिब नहीं है। तो एक ये है कि ज़ोर से, इतने ज़ोर से मुँह पर मारना है कि जिससे बाकायदा थप्पड़ जैसी आवाज़ आए, ये भी गलत है। और दूसरा नुकसान उससे ये होगा कि आप जितना ज़ोर से मारेंगे तो वो पानी जाकर दाएं बाएं वालों को भी लगेगा यकीनन, ये भी गलत है। और तीसरा ये भी है कि ख़ुद जो वज़ू कर रहा है उसका सारा लिबास कपड़े वो भी सब के सब क्या हो जाएगा, वो भी गीला हो जाएगा,
पानी को जो है हाथों को ऐसे मारना नहीं है चेहरे पर जोर से, इससे मना आया है। बात समझ में आ रही है नहीं आ रही? हाथों में ले लें और ऐसे चेहरे पर बहा लें आहिस्ता से, कि न ऐसे आवाज़ आए थप्पड़ की कैफियत पैदा हो और न दाएं बाएं वाले के कपड़े और लिबास मुतासिर हो। ये बात समझ में आ रही है? इसी तरीके से मसनून दुआएं हैं, उसका अहतमाम करें। बात समझ में आ रही है? वुजू से पहले दरमियान में बाज़ इस तरह के कलिमात आते हैं, दुआएं आती हैं, वो आप हजरात ने याद की होगी, याद करेंगे, उसके पढ़ने का भी अहतमाम करें। चेहरे पर जब पानी डालें, हाथों पर पानी डालें। इसी तरीके से जब वुजू से फारिग हो जाए तब भी मसनून दुआ है। बात समझ में आ रही है या नहीं आ रही? अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह और आसमान की तरफ देख ले, ये तरीक़ा मसनून है, बेहतर है। उंगली उठाना साबित नहीं है, जैसे बाज़ रात ऐसे उंगली भी साथ उठाते हैं, तो उंगली नहीं अलबत्ता आसमान की तरफ देखना साबित है। बात समझ में आए? वो बड़ी फजीलत आती है, जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। तो वुजू की तकमील के बाद वो दुआ भी पढ़ें, और जैसे रिवायतों में आता है ना कि वुजू का माँ बकिया बचा हुआ पानी, वो भी बेहतर है, अफजल है, मुस्तहब है कि इंसान, तो अब यहाँ तो नल का सिस्टम है, बचा हुआ पानी का तो सवाल नहीं होता, वो तो पानी आ रहा होता है, तो एक चुल्लू में पानी ले ले और उसको ऐसे पी ले, ताकि इस पर भी अमल हो जाए, सुन्नत पर। बात समझ में आ रही है नहीं आ रही? और इसी तरीके से एक अहम बात, वुजू शुरू करने से पहले मिसवाक का अहतमाम। कौन तलबा आप में से वो हैं जो मिसवाक का अहतमाम करते हैं? वो हाथ उठा लें, खड़ा करें। कितने तलबा ऐसे हैं? दो तलबा, तीन तलबा ने हाथ उठाए, सिर्फ तीन। उसमें से एक हिफ्स का बच्चा है, दो शोबे स्कूल के हैं। तो भाई सिर्फ तीन तलबा, इतने सारे तलबा में से बड़ी तादाद में तलबा है, तीन तलबा वो हैं जो मिसवाक का अहतमाम करते हैं, बाकी कोई भी नहीं करता। अब भी करते हैं? आइंदा से कौन मिसवाक का अहतमाम करेगा? अब आइंदा मजलिस में इंशाल्लाह हम दोबारा पूछेंगे कि किस किस ने मिसवाक का अहतमाम शुरू किया है। मिसवाक के फवाइद फजाइल आपने पढ़े नहीं है? हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि अगर मुझे अपनी उम्मत पर मुशक्क़त का खौफ ना होता तो मैं हुक्म देता हर नमाज के लिए मिसवाक का, वजू भी हुक्म होता। मिसवाक करनी वाजिब होती, लेकिन वाजिब तो नहीं है, लेकिन बहुत बड़ी सुन्नत है और दुनियावी फ़ायदे भी बहुत ज़्यादा हैं, जिसमें एक बहुत बड़ा फ़ायदा ये भी लिखा है, ईमान पर ख़ात्मा होता है। तो ये मामूली फ़ायदा है। तो मिसवाक आप हज़रात ले लें, सब ख़रीद लें, हमारे बिनौरी टाउन के गेट के पास भी मिलती हैं, बाज़ मसाजिद के पास भी मिलती हैं, कोई महंगी नहीं है। सब एक एक मिसवाक ले लें और हर नमाज से पहले जब वुज़ू शुरू करें उससे पहले मिसवाक करें। बात समझ में आ रही है? तो मिसवाक का अहतमाम भी करना है। और इसी तरीके से वुज़ू में एक इस बात का अहतमाम करें कि वुज़ू कामिल तौर पर करें, वुज़ू नाकिस ना हो, कोई जगह खुश्क नहीं रह जाए। आपको ये मसला मालूम भी होगा, नहीं है तो सुन लें, कि वुज़ू में अगर बाल बराबर जगह भी खुश्क रह जाए तो आपको मालूम है कि वुज़ू होगा? नहीं होगा। मिसाल के तौर पर पैर धोएं, एड़ी खुश्क रह गई, वुज़ू होगा? चेहरे में कोई जगह खुश्क रह गई, मसा सही तौर पर नहीं किया, तो देखिए अगर मामूली सी जगह भी खुश्क रह गई और आप वुजू से उठ के चले गए, नमाज शुरू कर दी, वो जगह खुश्क रह गई जिसका धोना फ़र्ज था, तो वुजू नहीं हुआ। वुजू नहीं हुआ तो नमाज होगी? नमाज भी नहीं होगी। तो इसका बहुत अहतमाम करें कि वुजू कामिल तौर पर करें, वुजू नाकिस ना हो, जल्दबाजी में ना हो। तो ना आप चेहरा ऐसे धोया, ये जगह खुश्क है, ये जगह खुश्क है, हाथ धोएं, कोहनी पूरी नहीं धोई, कोहनी खुश्क है, पैर आप धो रहे हैं और सर का भी चौथाई मसा कम से कम फ़र्ज दर्जे का है, कम से कम पैर धोएं, एड़ियाँ खुश्क है, नीचे का तलवा जो है वो खुश्क है, पानी आपने सही नहीं पहुंचाया, तो इस चीज़ का अहतमाम करें। बात समझ में आ रही है? तो ये चंद मोटी मोटी बातें आपके सामने मैंने अर्ज़ की कि ख़ास तौर पर एक क्या है, पानी ज़्यादा नहीं बहाना, इसराफ नहीं करना, वज़ू में बातचीत नहीं करनी, वज़ू करते वक्त पानी ज़ोर से ना मारे, ख़ास तौर पर चेहरे पर। और क्या बात हुई? इसी तरीके से
मिसवाक का अहतमाम करें। सिर्फ 3 तलब आप में से इस वक्त ऐसे हैं जो मिसवाक का अहतमाम कर रहे हैं, और इसी तरीके से वुज़ू कामिल तौर पर करें, कामिल इस तौर पर कि वुज़ू में कोई जगह खुश्क न रह जाए, बाल बराबर भी। सब साथी अमल करेंगे ना इस पर, अल्लाह पाक सही अमल की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।